तो सुना दोस्तों आपने कैसे अजीब अजीब सी आवाज़ आ रही है। हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। दोस्तों आज जा रहे हैं मेरी स्प्लिट एसी चेक करने। बोले तो उसमें दिक्कत ये आ रही है दोस्तों, जैसे ही कस्टमर उसको ऑन करते हैं थोड़ी देर बाद जैसे ही कंप्रेसर स्टार्ट होता है तो उसमें भयंकर टाइप की आवाज़ आती है, खटरा पटरा टें टें पे पे, ऐसी आवाज़ आ रही है दोस्तों। जो चलते हैं देखते हैं उसमें ये अजीब अजीब सी आवाज़ें क्यों आ रही है। दोस्तों आ गए हैं कस्टमर के घर में, ये लगा हुआ है एसी, आप देख सकते हैं। तो आउटडोर में से आवाज आ रही थी तो आउटडोर के पास आ गए हैं, ऑन करवा दिया है। ये डाइकन का एसी है दोस्तों। तो ऑन होने के बाद देखते हैं इसमें क्या दिक्कत आ रही है। तो जैसे ही दोस्तों ऑन हुआ तो आप भी आवाज सुन सकते हैं, कितनी भयंकर टाइप की आ रही थी, खटर पटर की। आप सुनिए ये आवाज। तो सुना दोस्तों आपने कैसे अजीब अजीब सी आवाज आ रही है। तो उसमें क्या दिक्कत है, फटाफट इसको खोल के देखते हैं कि ऐसी आवाजें क्यों आ रही है, इसमें दिक्कत परेशानी क्या है। फिर इस दिक्कत परेशानी को सॉल्व करेंगे। तो फटाफट इसको खोला, खोलने के बाद पता चला दोस्तों पंखड़ी लूज थी। देख सकते हैं दोस्तों पंखड़ी लूज थी जिसकी वजह से ये चल रही थी, तो जिसकी वजह से ये अजीब अजीब सी आवाज आ रही थी। तो इसको धेड़ फेड़ फटाफट कस देते हैं। कसने के बाद फिर देखेंगे इसको दोबारा से चला के एसी को आउटडोर चलने के बाद फिर आवाज आती है कि नहीं आती। तो इसको कस दिया, कसने के बाद फटाफट धेड़ फेड़ फुर्ती के साथ इसको ऑन करा। ऑन कराने के बाद देखा दोस्तों कि इसकी जो जो स्पीड है वो भी स्लो है। तो अब क्या करेंगे, तो इसका कैपेसिटर भी चेंज कर देते हैं। तो फटाफट धेड़ फेड़ कैपेसिटर चेंज करते हैं। ये है पुराना वाला कैपेसिटर दोस्तों, आप देख सकते हैं। इसको निकाल के फेंकते हैं एक तरफ और फिर नया वाला लगाएंगे। तो धेड़ फेड़ हमने ये निकाल के फेंका एक तरफ, उसके बाद फटाफट नया वाला लेके आए थे हम। ये है नया वाला और नया वाले को फिट कर देते हैं फटाफट। फिर दोबारा से इसको पैक करके चला के देखेंगे दोस्तों। तो फटाफट कैपेसिटर लगा दिया। कैपेसिटर लगाने के बाद ये ऊपर का ढक्कन भी लगा दिया। ढक्कन लगाने के बाद अब कर दिया दोस्तों एसी को ऑन। अब थोड़ी देर बाद कंप्रेसर चल जाएगा, फिर उसके बाद चेक करेंगे दोस्तों कि स्मूथ चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अब आवाज तो नहीं कर रहा और स्पीड में चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो अब इसको ऑन करा दिया है दोस्तों। ऑन होने के बाद देख सकते हैं बिल्कुल इसमें एकदम स्मूथ चल रहा है, कोई आवाज नहीं, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। और अंदर जाकर देखा दोस्तों कूलिंग भी एकदम भयंकर कर रहा है दोस्तों। अब आ गया घर, इस ब्लॉग को यही एंड करते हैं। ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।